Hello dear students, this is your SST assignment number 7 and we are reading chapter number 10, Looking After Ourselves. The Municipal Committee. The Municipal Committee works in a city or town. The members of a Municipal Committee are also elected by the people who are above 18 years. So Municipal Committee city or town mein work karti hai aur Municipal Committee ke jo workers hote hain unko bhi 18 year ke jo above people hote hain wohi elect karte hain. A city is divided into many sections called wards. अब cities को कई सारे sections में divide किया होता है और उन sections को हम wards बोलते हैं. One member is elected from each ward. अब हर एक ward से एक member को elect किया जाता है. Each member of the municipal committee is called the municipal councillor. अब जो भी municipal committee का member होगा उसको हम municipal councillor बोलते हैं. Every municipal committee must have at least one women member. अब हर एक municipal committee में भी at least एक woman को member होना चाहिए. The municipal councillors elect one member as their head called the president or the chairperson. अब municipal councillors जो होते हैं वो एक member को elect करते हैं उनका head बनने के लिए और उस head को बोलते हैं president और chairperson. In big cities, the municipal committees are known as the municipal corporation. सो जो बड़े सिटीज़ होते हैं वहाँ पे म्यूनसिपल कमिटीज़ को म्यूनसिपल कॉरपोरेशन कहते हैं. सिटीज़ लाइक मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई एंड कानपुर हैव द म्यूनसिपल कॉरपोरेशन. सो किन किन सिटीज़ में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हैं? मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई एंड कानपुर. द हेड ऑफ अ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन इज़ कॉल्ड द मेयर. सो एक म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हेड को मेयर कहते हैं. ड्यूटीज ऑफ द म्यूनसिपल कमिटी. The main duties of the municipal committee are as follows. It helps, it keeps the city neat and clean. So, the city ko neat and clean rakhti hai. It arranges for safe drinking water supply. Jis safe drinking water ki supply ko bhi arrange karti hai. It constructs roads, streets and drains. It maintains street lights. Ye roads, streets aur drains ki bhi construction karti hai. Aur street lights ko bhi maintain karke rakhti hai. Taaki koi bhi street light kharab na ho. It opens and runs hospitals, health centers and dispensaries. So municipal committee hospitals ko bhi open karti hai, health centers ko bhi aur dispensaries ko bhi. It builds and maintains parks and playgrounds. So jo parks aur playgrounds ek city mein hote hain wo bhi ek municipal committee hi banati hai. It arranges for the local transport like buses for the people. So local transport ka bhi ye dhyan rakhti hai. It registers births and deaths. सो जो बर्थ सर्टिफिकेट और डेथ सर्टिफिकेट होता है वो भी म्यूनसिपल कमेटी ही इशू करती है. इट ऑल्सो रन स्कूल्स एंड लाइब्रेरीज. सो एक जो सिटी में स्कूल्स और लाइब्रेरीज होते हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स एंड गवर्नमेंट लाइब्रेरीज, वो भी एक म्यूनसिपल कमेटी ही अरेंज करती है. द म्यूनसिपल कमेटी नीड्स मनी टू प्रोवाइड फैसिलिटीज़ टू द पीपल. अब म्यूनसिपल कमेटी को ये सारे वर्क करने के लिए, ड्यूटीज़ को परफॉर्म करने के लिए मनी की भी ज़रूरत होती है. इट गेट्स मनी फ्रॉम द पीपल इन द फॉर्म ऑफ हाउस टैक्स, वाटर टैक्स एंड रोड टैक्स. सो ये इनको मनी कहाँ से मिलती है? लोगों से. ये लोगों से हाउस टैक्स लेते हैं, वाटर टैक्स लेते हैं और रोड टैक्स भी लेते हैं. इट ऑल्सो गेट्स सम ग्रांट्स फ्रॉम द गवर्नमेंट. इनको थोड़ी सी ग्रांट गवर्नमेंट से भी मिलती है. वी शुड हेल्प द पंचायत्स एंड म्यूनसिपल कमिटीज़ इन देयर वर्क. सो हमें भी म्यूनसिपल कमिटीज़ और पंचायत को उनके वर्क में हेल्प करनी चाहिए. वी शुड पे द टैक्सेस इन टाइम. हमें टैक्सेस को टाइम पे करना चाहिए. वी शुड कीप आवर सराउंडिंग क्लीन. हमें सराउंडिंग को क्लीन करना चाहिए. वी शुड नॉट हार्म और मिस यूज़ पब्लिक प्रॉपर्टीज़. सो पब्लिक प्रॉपर्टीज़ को हार्म और मिस यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए. नाउ प्लीज ओपन टुडेज रिटन असाइनमेंट. वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 2. हु चूजेस द मेंबर्स ऑफ द ग्राम पंचायत. सो ग्राम पंचायत के लोगों को कौन इलेक्ट करता है या फिर चूज करता है? तो आंसर इज द विलेज पीपल हु आर 18 इयर्स एंड अबव वोट एंड इलेक्ट द मेंबर्स ऑफ द ग्राम पंचायत. सो विलेज के वो लोग जो 18 इयर्स के होते हैं, जहाँ उसके अबव होते हैं, वो वोट करते हैं और इलेक्ट करते हैं ग्राम पंचायत के मेंबर्स को. सो व्हाट आर द ड्यूटीज ऑफ ग्राम सेवक्स एंड ग्राम सेविकास. ग्राम सेवक और ग्राम सेविकास क्या ड्यूटीज परफॉर्म करते हैं? So answer is gram sevaks and gram sevikas guide farmers about new methods of farming. So वो farmers को guide करते हैं कि farming की new techniques कैसे use करनी है. They also advise them to use better seeds, fertilizers and new techniques in farming. वो farmers को
बेटर सीड्स, फर्टिलाइजर्स और फार्मिंग टेक्निक्स यूज़ करने के लिए भी इनक्रेज करते हैं, या फिर कह सकते हैं कि एडवाइज़ करते हैं। वेयर डज द म्यूनसिपल कमेटी गेट मनी फ्राम? द म्यूनसिपल कमेटी गेट्स मनी फ्राम द पीपल इन द फॉर्म ऑफ हाउस टैक्स, वाटर टैक्स एंड रोड टैक्स। सो म्यूनसिपल कमेटी को मनी मिलती है लोगों से इन द फॉर्म ऑफ हाउस टैक्स, वाटर टैक्स एंड रोड टैक्स। इट ऑल्सो गेट्स सम ग्रांट्स फ्राम द गवर्नमेंट, और कुछ ग्रांट इनको गवर्नमेंट से भी मिलती है। How can we help our local agencies as good citizens? So, हम अपनी local agencies को help कैसे कर सकते हैं? We should help the panchayats and municipal committees in their work. So, हमें अपनी local agencies जैसे कि panchayat और municipal committees हैं, उनको उनके work में help करनी चाहिए। We should pay the taxes in time. So, हमें time से taxes को pay करना चाहिए। And keep our surroundings clean. और अपनी surroundings को clean रखना चाहिए। We should not harm or misuse public properties. हमें पब्लिक प्रॉपर्टीज़ को हार्म और मिसयूज़ बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। सो दैट्स ऑल।